नमस्कार दोस्तों। साउंड आईसी पिन डिटेल। LG LED टीवी मॉडल नंबर 24MN48A। प्रॉब्लम नो साउंड, पिक्चर ओके। पीसीपी का ये व्यू है। इस पे हमने सारे कनेक्शन कर दिए हैं, पावर इन कर दिया है, केबल के पिन लगा दिए हैं। अब हम टीवी ऊपर करके देखेंगे। टीवी हमने चालू कर दिया है। इसमें पिक्चर ओके है। पिक्चर ओके, नो साउंड। स्पीकर भी हमने चेक कर लिए हैं, स्पीकर भी ओके है। अब हम टीवी को नीचे रख लेंगे और टीवी के सारे कनेक्शन निकाल कर साउंड आईसी को हम क्लीन कर लेंगे। अब हम साउंड आईसी को क्लीन कर लेंगे, जिसमें आजू बाजू जो भी डस्ट है वो निकल जाए, मॉइस्चर भी निकल जाए। ये आईसी का क्लोजअप व्यू है। अब हम टीवी चालू करके वोल्टेज मेजरमेंट कर लेंगे। सारे कनेक्शन कर लेंगे। हमने पावर इन कर दिया है, केबल के पिन लगा लेंगे। मीटर की ग्राउंडिंग पिन भी हमने लगा ली है। मीटर यहाँ से दिख नहीं रहा है, हम इसको राइट में रख लेते हैं, राइट में लेफ्ट में रख लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं टीवी चालू है, साउंड सेक्शन में प्रॉब्लम है। इसकी जो साउंड आईसी है उसका वोल्टेज चेक कर लेंगे। NTP7515D 3.3। जैसा कि आप देख सकते हैं 20 नंबर पिन पे 18.6 वोल्ट आ रहा है और 31 नंबर पे 1.6 वोल्ट आ रहा है। ये एट नॉर्मल वोल्टेज है। पिन नंबर 31 का जो वोल्टेज है वो एट नॉर्मल वोल्टेज है। हम एक जंपर आईसी के पिन नंबर 20 से लेके वो जंपर को आईसी के पिन नंबर 31 पे कनेक्ट करेंगे। यूनिक सॉल्यूशन यूज़ करके हम विदाउट आईसी चेंज किए बिना इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करेंगे। ये आईसी का क्लोजअप व्यू है। आईसी के पिन नंबर 20 पे हम जंपर कनेक्ट करेंगे और उस जंपर को हम पे आईसी के पिन नंबर 31 पे कनेक्ट करेंगे। आईसी के पिन नंबर 20 पे हमने जंपर कनेक्ट कर लिया है। और टीवी को सप्लाई देके हमने चालू किया। अब हम इस जंपर को पिन नंबर 31 पे कनेक्ट करने पे हल्का सा साउंड आ रहा है। अब हम इसे यहाँ पे सोल्डर कर लेंगे।
अब हमने जंपर मार लिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। आईसी के पिन नंबर 19-20 से एक जंपर लिया हुआ है और उसे हमने 31-32 पे जंपर मारा है। ऊपर जो 18 वोल्ट आ रहा था वो हमने 31-32 पे दिया है और इस तरह से हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। जो नो साउंड का प्रॉब्लम था अब उसमें साउंड आ चुका है, आईसी काम करने लगी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हम टीवी ऊपर करते हैं। इस तरह से जो आईसी में 30-31 वोल्टेज मिसिंग था उसे हमने जंपर मार के क्लियर किया और एलजी का नो साउंड का प्रॉब्लम पूरी तरह से सॉल्व हो चुका है। बहुत स्वागत है आपका रिपब्लिक भारत में, देश का नंबर 1 चैनल आप देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ सलोनी श्रीवास्तव और मेरा और अगले 1 घंटे में भारत के प्राइम टाइम में सारी बड़ी खबरें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। फॉर मोटिवेशन एक लाइक अवश्य करें। धन्यवाद।